राम जी पंचअक्षर सरोवर पहुंचे। वहां छम छम की आवाज को सुनकर के धर्मव्रत मुनि से पूछ रहे हैं क्या आवाज है। तो धर्मव्रत मुनि ने राम जी को कहा, प्रभु और माणकर ऋषि ने यहाँ घोर तपस्या की थी, इंद्र दुखी हो गया, उनकी तपस्या को भंग करने के लिए पंच अप्सराओं को भेजा। पंच अप्सरा माणकर ऋषि के सामने नृत्य कर रही, छम छम की आवाज को सुन करके, और माणकंड ऋषि की तपस्या भंग हो गई, उनके नेत्र खुले, उनके सामने पंच अप्सराओं को नृत्य को सुन देख करके उनके ऊपर विमोहित हो गए और उन्हें तलगृह में ले जा करके जो है रहने लगे, रासरंग करने लगे। वो छम छम की आवाज़ आज तक गुंजित हो रही है। इंद्र का काम तो पूर्ण हो गया, लेकिन आज तक उसमें छम छम की आवाज़ गुंजित हो रही है।